अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं हूं मोहम्मद अजमल अलसुफ़ा टीवी से। और आज हम जो आपको पार्ट नंबर 11 दिखा रहे हैं, ये पार्ट नंबर 11 है बफ सेक्शन पे, बफेलोज़ पे, भैंस पे। तो आज हम भैंसों के बाड़े में मौजूद हैं। तो आज बफ सेक्शन में मौजूद हैं, तो हम वीडियो आपको दे रहे हैं कि यहाँ पर भैंसों की निगहदाश्त किस तरह की जाती है और उनसे दूध किस तरह लिया जाता है और उनको क्या खुराक दी जाती है। तो सबसे पहले हम आपको इनकी फीड दिखाएंगे कि ये फीड किस तरह लेती हैं। यहाँ पर एक भैंस से दूध लिया जा रहा है। वो आपको दिखाते हैं। ये छोटे जो बच्चे हैं इनके, वो हैं बफ की काफ सेक्शन है, ये छोटा सा। और ये बफ सेक्शन है जी। यहाँ पर इस भैंस से दूध लिया जा रहा है। इनको जनाब ये सैलेज डाला हुआ है। ये जो छोटे बच्चे हैं इनको सब्ज़ घास दिया जा रहा है। जो काफ सेक्शन है बफ का, इनको सब्ज़ घास दिया जा रहा है। और इनकी बैठने की जगह पर खुश्क घास डाली हुई है ताकि इनको सर्दी कम लगे। और ऊपर शेड है जिसके नीचे गिलास वूल लगी हुई है ताकि जो टेम्परेचर है वो नीचे तक ना आए। ये वो भैंस है जिससे दूध लिया जा रहा है। और साथ उसका बच्चा भी दूध पी रहा है। यहाँ पर दोनों साइड में इनके लिए पानी का इंतज़ाम किया हुआ है। हौज़ी बनाई हुई है पानी की। इस साइड पर भी पानी की टंकी मौजूद है। और कुछ जो भैंसें हैं वो फीड खा रही हैं। तो ये सैलेज खाने की वजह से इनकी सेहत देखें, माशाल्लाह बहुत मोटी ताज़ी हैं। तो कोई भी इसमें आपको लागर और कमज़ोर नज़र नहीं आएगी। तो अच्छी फीड का हमेशा अच्छा ही रिज़ल्ट होता है। ये हैं जी इन जो ये हम पर भैंसें मौजूद हैं उनके ये बच्चे यहाँ पर हैं। तो इनको थोड़ा बहुत सैलेज है नीचे और उसके ऊपर सब्ज़ घास, रोड ग्रास दे रहे हैं इनको। और इन जो दूध वाली हैं इन सब को सैलेज दिया जा रहा है। तो ये है बफ सेक्शन।
जब शदीद गर्मी होती है तो इनके लिए यहाँ पंखे लगाए हुए हैं, इस तरफ भी लगाए हुए हैं और साथ शावर लगाए हुए हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, ये शावर है यहाँ, ये उसका पाइप है, ये फिर शावर लगा हुआ है, फिर शावर लगा हुआ है, फिर शावर। हर सेक्शन में अलहदा से शावर लगे हुए हैं। तो आज की ये वीडियो बाप सेक्शन पर थी कि जानवरों की सेहत के लिए कौन सा जो फीड है वो अच्छी है। तो यहाँ पर इनको जो दिया जा रहा है वो सैलेज है। तो ये बहुत ज़बरदस्त मालूमात हमें मिली हैं। तो हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करना मत भूलिए। और अगर आप इसको सब्सक्राइब करेंगे तो उसका ये होगा कि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल जाएगी। तो अलसुफ़ा टीवी के साथ मैं हूं मोहम्मद अजमल। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।